वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हो? आई होगा अच्छे होंगे फ्रेंड्स। मैं फिर से लेके आऊँ फ्रेंड्स आपके लिए एक न्यू वीडियो, एक न्यू टॉपिक। फ्रेंड्स आज की हमारी वीडियो है फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है फ्रेंड, एसएससी कुछ वैकेंसीज आई हुई हैं 10 to+ के लिए सीएसएसएल। जैसा कि आपको पता है इसमें एलडीसी, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, पोस्टल असिस्टेंट, शॉर्ट असिस्टेंट जिसको बोलते हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर, इस तरह की फ्रेंड्स कुछ वैकेंसीज आई हुई हैं जैसा कि आपको पता होगा फ्रेंड्स। हम वही उसी के बारे में फ्रेंड्स आज बताएंगे। क्या सिलेबस रहता है, क्या क्राइटेरिया रहता है, क्या सेल एज रहती है, क्या कुछ रहता है। ओके फ्रेंड्स, चलो वीडियो चालू करते हैं। फ्रेंड वीडियो चालू करने से पहले फ्रेंड, इस चैनल पे जो कोई फ्रेंड नया हो उसको सबसे पहले फ्रेंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे कि मैं कोई भी न्यू वीडियो, न्यू नोटिफिकेशन वीडियो का उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड वीडियो को एंड तक देखिए, लास्ट तक देखिए, जिससे कि मैं कोई भी डिटेल दूँ कि आप पूरी डिटेल को दो, पूरी जानकारी ले पाओ। ओके फ्रेंड, चलो वीडियो चालू करते हैं। हेलो वेलकम, जैसे कि हम फ्रेंड अब चलेंगे सीधे ऑफिशियल वेबसाइट पे। ओके फ्रेंड्स, वीडियो चालू करने से पहले फ्रेंड फिर से नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको प्रेस करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि फ्रेंड मैं कोई भी न्यू वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। ओके फ्रेंड, चलो चलते हैं फ्रेंड्स। हम जैसा कि आपको पता है, सबसे पहले हम फ्रेंड देखेंगे क्राइटेरिया क्या है, एज क्या है, जो फ्रेंड सिलेबस आया है उसके बारे में देखेंगे फ्रेंड्स हम। सबसे पहले फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हो, एसएससी 10 to+ सीएसएसएल रिक्वायर्ड लिख लिए, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल पोस्ट, जिसमें फ्रेंड जैसा कि आपको पता है एलडीसी, जेएसए, पोस्टल असिस्टेंट, शॉर्टिंग असिस्टेंट, डीईओ, डाटा एंट्री ऑपरेटर को बोलते हैं फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है। इसमें फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हो, एग्जामिनेशन देखेंगे, एग्जामिनेशन फॉर द कॉन्टेस्ट कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन सीबीटी फ्रेंड्स, इसमें पेपर होगा, 2 पेपर होंगे फ्रेंड, टीयर 1, टीयर 2। फिर उसके बाद फ्रेंड स्किल टेस्ट होगा, फिर टाइपिंग टेस्ट होगा फ्रेंड, स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट होगा फ्रेंड्स। सबसे पहले हम फ्रेंड्स सब्जेक्ट देखते हैं और टाइम देखते हैं, कौन सा पेपर कितने मार्क का होगा फ्रेंड्स। ओके फ्रेंड्स, टीयर 1 में फ्रेंड्स हमारा रिटन टेस्ट होता है फ्रेंड्स। फिर उसके बाद हमारा फ्रेंड्स जो टीयर 2 होगा फ्रेंड्स, वो एक ऐसे वगैरह लिखना होगा फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हो। इसमें सब्जेक्ट इंग्लिश लैंग्वेज के बेसिक नॉलेज के फ्रेंड 50 क्वेश्चन आएंगे। ऑब्जेक्टिव टाइप फ्रेंड 50 नंबर के, मतलब 2 नंबर का एक क्वेश्चन होगा फ्रेंड। जनरल इंटेलिजेंस के फ्रेंड 25 क्वेश्चन आएंगे, 50 नंबर के होंगे ये भी। बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स फ्रेंड्स, कॉर्पोरेट एप्टीट्यूड भी आएगा फ्रेंड्स इसमें। जनरल जैसा कि जनरल अवेयरनेस भी आएगी फ्रेंड्स। इसवी 25 फ्रेंड पूरे 100 क्वेश्चन होंगे, 2 नंबर का एक क्वेश्चन होगा फ्रेंड्स, 200 नंबर का ये पेपर होगा फ्रेंड्स। जैसा कि आप देख पा रहे हो 60 मिनट का होगा फ्रेंड्स। जो हैंडीक्राफ्ट हैं सर, जो भी हैंडीक्राफ्ट होंगे फ्रेंड्स, उनको 20 मिनट की छूट दी जाएगी ओनली। जैसा कि आप देख पा रहे हो, ऑब्जेक्टिव टाइम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ओनली, द क्वेश्चन विल डू द सेट बूथ ऑफ द इंग्लिश एंड द हिंदी फॉर्मेट। पार्ट सेकंड फ्रेंड्स, सारे फॉर्मेट होंगे इसमें, हम हिंदी में करना चाहें हिंदी में, इंग्लिश में इंग्लिश में। ओके फ्रेंड्स, जैसा कि आपको अब नीचे ले चलते हैं फ्रेंड्स। अब आ गए फ्रेंड, जो एसएससी ने वो निकाला हुआ है फ्रेंड नोटिफिकेशन। अब नोटिफिकेशन को देखेंगे फ्रेंड, जैसा कि आप देख पा रहे हो, यहाँ पे डेट देखेंगे फ्रेंड्स। लोअर डिवीजन, इसमें फ्रेंड पे स्केल देखो फ्रेंड, लोअर डिवीजन क्लर्क, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, जेएसए फ्रेंड पे लेवल 2 का फ्रेंड 90,900 से लेके 60,200 तक हमारे फ्रेंड सैलरी होगी। पे स्लिप होगा, पे स्केल। पोस्टल असिस्टेंट का देख सकते हो फ्रेंड 25,500 से लेके 81,500। डाटा एंट्री ऑपरेटर का देख सकते हो फ्रेंड्स, पे लेवल 4, पे लेवल 5 29,200 से लेके 92,300 फ्रेंड, 25,800 के 41,800 के होगा। डाटा एंट्री ऑपरेटर ग्रेड 1 का देख सकते हो फ्रेंड, 25,500 से लेके 81,800 के बीच में रह सकते हो। ओके फ्रेंड, अब यहाँ पे हम फ्रेंड वैकेंसी विल डू मेट ऑफ द ड्यू कोर्सेस, यहाँ फ्रेंड्स हम पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे सबके बारे में लिखा हुआ है फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हो, एलडीसी पोस्टल डाटा एंट्री ऑपरेटर। ओके फ्रेंड, फॉर्म फिल करेंगे। हाउ टू अप्लाई, सबसे पहले हमको फ्रेंड जाना होगा। फ्रेंड मैं आ चुका हूँ सरकारी रिजल्ट की
ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं यहाँ पे फ्रेंड सीधे अप्लाई करूँगा। डायरेक्ट फ्रेंड मैं अप्लाई करूँगा यहाँ से। सिंपल है फ्रेंड्स। यहाँ पे फ्रेंड मेरे को लॉगिन पासवर्ड डालना होगा। जैसे फ्रेंड मेरे से लॉगिन पहले से ही बने हुए हैं, लेकिन और किसी को न्यू यूजर है तो फ्रेंड जो यहाँ पे रजिस्टर करेगा ओनली न्यू यूजर। यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड, यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना होगा आपको। यहाँ पे फिर दोबारा से आधार नंबर डालना होगा फ्रेंड्स। यहाँ पे आप कोई भी डॉक्यूमेंट लगा सकते हो। ओके फ्रेंड्स, अगर आधार नंबर नहीं है तो आधार नंबर तो चाहिए, वो दूसरा डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगा सकते हो। नाम फ्रेंड्स, वेरिफिकेशन नाम होगा फ्रेंड। फादर नेम डालना होगा, मदर नेम फ्रेंड, डेट ऑफ बर्थ, एजुकेशन बोर्ड फ्रेंड, रोल नंबर, ईयर पासिंग, जेंडर, वेरीफाई, मोबाइल नंबर डालना होगा फ्रेंड। लेवल ऑफ एजुकेशन कहाँ तक एजुकेशन की है फ्रेंड्स आपने, वहाँ तक। ईमेल आईडी डालना होगा फ्रेंड्स। मेरा लेकिन ऑलरेडी पहले से ही है फ्रेंड्स, इसलिए मैं नहीं कर रहा। अब मेरे को यहाँ पे सेव, जैसे ही हम सेव कर देंगे फ्रेंड्स, हम सेकंड पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे हमको कुछ नहीं करना होगा फ्रेंड्स। यहाँ पे भी ऐसे ही ऑप्शंस आएंगे, उनको फिल करना होगा डिटेल्स को फ्रेंड्स। यहाँ पे आता है फोटो एंड सिग्नेचर ऑफ डिटेल फ्रेंड्स। यहाँ पे आपको एक सिग्नेचर अपलोड करने होंगे फ्रेंड्स, फोटो अपलोड करना होगा फ्रेंड्स, हाई स्कूल और इंटर की मार्कशीट अपलोड करनी होगी फ्रेंड्स। आपको फिर सीधे कुछ नहीं करना होगा, ओनली मैं जैसा कि आपको दिखा देता हूँ फ्रेंड। जैसा कि मैं लॉगिन कर रहा हूँ डायरेक्ट, मैंने अपनी सारी डिटेल फिल कर फ्रेंड्स। यहाँ पे मेरे को फिल करूँगा, जैसे मैंने अपना रोल नंबर डाल रख दिया है फ्रेंड, जो रजिस्ट्रेशन नंबर था फ्रेंड्स। जैसे ही आप लॉगिन क्रिएट होंगे आपको रजिस्टर नंबर मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर। जैसे कि फ्रेंड मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देता हूँ, जो मैंने पासवर्ड बनाया हुआ है। यहाँ पे फ्रेंड मैं कैप्चा डाल देता हूँ। जैसा कि देख रहे हो फ्रेंड्स, ये लॉगिन हो रहा है। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फ्रेंड। जैसा कि देख सकते हो आप, लॉगिन हो चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पे आपका देख लो, एप्लीकेशन स्टार्ट डेट आ रही है 6/11 को स्टार्ट हुआ है एप्लीकेशन फ्रेंड्स। लास्ट डेट मेकिंग पेमेंट की फ्रेंड्स 17/12 है, 17 तारीख लास्ट डेट है फ्रेंड्स। अब एप्लीकेशन एंड 15/12 को फ्रेंड ये लास्ट डेट है इसकी। चालान हम जमा करेंगे फ्रेंड्स ऑफलाइन, तो 19 तक जमा हो सकता है फ्रेंड्स। हम फ्रेंड जैसा कि मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ फ्रेंड, मैंने 2 बार दे चुका हूँ मैं पेपर फ्रेंड्स। एसएससी का भी दिया है। नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स में जो मेरा पेपर था उसको पूरा पेपर मैंने बना के रखा हुआ है, वो आपको दिखा दूँगा फ्रेंड्स। ये फ्रेंड जैसा कि आप देख पा रहे हो फ्रेंड, मैंने एसएससी जीडी का भी पेपर दिया हुआ है। और फ्रेंड मेरा भी सेकंड टियर 2 CSSL का आगे है, फर्स्ट क्लियर हो चुका है फ्रेंड्स मेरा। ओके फ्रेंड्स, हम यहाँ से फ्रेंड मेरे को अप्लाई करना होगा, तो फ्रेंड मैं यहाँ पे जाऊँगा। यहाँ पे मेरे को कुछ नहीं करना होगा, यहाँ पे अप्लाई करना है ओनली। अप्लाई पे क्लिक करके फ्रेंड मेरा पहले से ही सारा फील होगा फ्रेंड। मेरे को यहाँ पे सेंटर सिलेक्ट करना होगा ओनली। ओके फ्रेंड्स, मेरे को यहाँ पे सेंटर वगैरह सिलेक्ट करना होगा ओनली, बस और कुछ नहीं करना होगा फ्रेंड। मैं ओके फ्रेंड्स, आप इस तरीके से फिल कर सकते हो, पूरा फॉर्म फिल करके फ्रेंड्स सबमिट करना होगा ओनली, बस आपको और कुछ नहीं करना होगा फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस